ठीक है। डी का वैल्यू अगर 0 से बड़ा हो तो वो उसका रूट्स का जो नेचर होगा रियल होगा, अनइक्वल होगा। हाँ, अगर डी का वैल्यू एक परफेक्ट स्क्वायर है तो उसका जो रूट्स होंगे रेशनल नंबर में आएंगे, ठीक है। अगर डी का वैल्यू परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो उसका जो रूट्स आएंगे इरेशनल नंबर में आएंगे, ठीक है। हाँ, डी का वैल्यू अगर 0 है तो उसका जो रूट्स का जो नेचर होगा वो रियल होगा और इक्वल होगा, ठीक है। डी का वैल्यू अगर 0 से छोटा हो यानी डी लेस देन 0 तो उसका जो रूट्स का नेचर होगा वो होगा अनरियल होगा।